हेलो प्यारे बच्चों, चलो सीखते हैं चॉकलेट्स के नाम हिंदी और इंग्लिश में। प्यारे बच्चों, ये है डेयरी मिल्क चॉकलेट। डेयरी मिल्क बहुत ही मीठी और क्रीमी मिल्क चॉकलेट होती है। डेयरी मिल्क चॉकलेट मिल्क से बनी होती है। डेयरी मिल्क चॉकलेट। नेक्स्ट है किट कैट चॉकलेट। बच्चों, प्यारे बच्चों, किट कैट चॉकलेट को हिंदी में भी किट कैट चॉकलेट बोलते हैं। ये बहुत ही यम्मी होती है और बहुत ज़्यादा कुरकुरी होती है। ये वेफर वाली किट कैट चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों 5 स्टार चॉकलेट। 5 स्टार चॉकलेट को हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट बोलते हैं। ये वेफर वाली 5 स्टार चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों डार्क चॉकलेट। डार्क चॉकलेट को हिंदी में भी डार्क चॉकलेट बोलते हैं बच्चों। ये ब्राउन कलर की डार्क चॉकलेट है। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों पर्क चॉकलेट। पर्क चॉकलेट को हिंदी में पर्क चॉकलेट बोलते हैं प्यारे बच्चों। पर्क चॉकलेट कुरकुरी वेफर वाली पर्क चॉकलेट, ये पर्क चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों मिल्की बार चॉकलेट। मिल्की बार चॉकलेट को मिल्की बार चॉकलेट बोलते हैं बच्चों। ये बहुत ही दूध से बनी हुई मिल्की बार चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों डेयरी मिल्क ओरियो। प्यारे बच्चों, हिंदी में भी डेयरी मिल्क को डेयरी मिल्क ओरियो चॉकलेट कहते हैं। इसके अंदर बिस्किट के क्रम्स होते हैं। ये ओरियो चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों अमूल चॉकलेट। अमूल चॉकलेट को प्यारे बच्चों अमूल चॉकलेट बोलते हैं हिंदी में। ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। ये अमूल चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों टोब्लेरोन चॉकलेट। प्यारे बच्चों, हिंदी में भी इसे टोब्लेरोन चॉकलेट कहते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार दूध और नट से बनी होती है। टोब्लेरोन चॉकलेट। नेक्स्ट है बच्चों फ्यूज़ चॉकलेट। फ्यूज़ चॉकलेट को हिंदी में फ्यूज़ चॉकलेट बोलते हैं। ये बहुत फ्यूज़ चॉकलेट दूध, चॉकलेट, नट से बनी होती है। फ्यूज़ चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों कैंडी चॉकलेट। हिंदी में इसे कैंडी चॉकलेट कहते हैं। ये लाल रंग की होती है और ये बहुत मीठी होती है। मिल्क कैंडी पॉप। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों शुगर कैंडी। शुगर कैंडी को हिंदी में शुगर कैंडी बोलते हैं प्यारे बच्चों। ये बहुत रंग की होती है और बहुत ही क्रंची होती है। शुगर कैंडी चॉकलेट। नेक्स्ट है बच्चों चॉकलेट जेम्स। चॉकलेट जेम्स को हिंदी में प्यारे बच्चों चॉकलेट जेम्स बोलते हैं और बहुत रंग के होते हैं। कलरफुल चॉकलेट जेम्स। नेक्स्ट है बच्चों हॉट चॉकलेट। हॉट चॉकलेट को हिंदी में हॉट चॉकलेट बोलते हैं बच्चों। इसे दूध के साथ बनाकर पिया जाता है। हॉट चॉकलेट है। नेक्स्ट है बच्चों कॉटन कैंडी। प्यारे बच्चों, कॉटन कैंडी को हिंदी में बुढ़िया के बाल कहते हैं। ये बहुत ही टेस्टी हो कॉटन कैंडी है। नेक्स्ट है बच्चों चॉकलेट ब्राउनीज। चॉकलेट ब्राउनीज को हिंदी में चॉकलेट ब्राउनीज कहते हैं। ये चॉकलेट ब्राउनी है। चॉकलेट ब्राउनी है। यम्मी यम। नेक्स्ट है बच्चों चॉकलेट स्प्रेड। चॉकलेट स्प्रेड को हिंदी में चॉकलेट स्प्रेड कहते हैं। इसे हम चम्मच से खा सकते हैं। चॉकलेट स्प्रेड। इसे हम ब्रेड पे भी लगाकर खा सकते हैं। नेक्स्ट है बच्चों ट्रफल चॉकलेट। ट्रफल चॉकलेट को हिंदी में ट्रफल चॉकलेट ही कहते हैं। ये बहुत ही क्रंची होता है और बहुत स्वादिष्ट होता है बच्चों ट्रफल चॉकलेट। नेक्स्ट है बच्चों फ्रूट एंड नट चॉकलेट। फ्रूट एंड नट चॉकलेट को हिंदी में फ्रूट एंड नट चॉकलेट कहते हैं। इसमें चॉकलेट, नट, मिल्क से बना फ्रूट यम्मी चॉकलेट।